असंभव वो होता है जो कभी कोशिश ही नहीं करता। जिसके लिए कभी कोशिश नहीं की जाती वो चीज असंभव होती है। और कोशिश करने वाला आदमी कभी भी हारता नहीं है। इस चीज को गांठ बांध लें कि अगर आप कोशिश करते हैं तो कभी हारेंगे नहीं। या तो आप जीत जाएंगे, और बाय द वे कोई समस्या रही, कुछ मुश्किलें रही, अगर नहीं भी जीते तो आप सीखेंगे जरूर, और वो सीख आपके जिंदगी में बहुत काम आएगी। तो कोई भी कितना भी बड़ा काम क्यों ना हो, उसे कभी ये मान के मत छोड़ो कि ये असंभव है, मेरे बस में नहीं है और इसलिए मैं इसे छोड़ देता हूं।